डॉक्टरों का कहना है कि अभी खतरे से बाहर है, लेकिन अभी तक वो बेहोश है। और कॉक कहाँ है? कॉक कतई कॉक किधर है? कॉक आप अभी और पूजा का ख्याल रखिए। और डक तू कहाँ जा रहा? अभी का मान सम्मान और आउल आउल किधर है? वेरी गुड। और डब किधर है? डब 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 वेरी गुड। और स्वान कहाँ है? स्वान स्वान कहाँ है? वेरी गुड। और वो कहाँ है? पीजन कहाँ है? और पैरट कहाँ है? पैरट वेरी गुड।